सना जो लड़का दिख रहा है, हाँ उसे जाओ प्रपोज करके आओ। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? यार चल ठीक है, रुक जा। हेलो सिंगल हो? क्यों? मम्मी से सेटिंग करानी है। बेटा मौज कर दी। अरे बता रहे सिंगल हो तो? हाँ। आई लव यू। काली चुड़ैल से निकल आगे को। काली चुड़ैल से निकल आगे को। गजब बेइज्जती है। मेरी सेटिंग है। इंसल्ट क्यों कर रहे हो यार? आई लव यू बोल तो रही हो। भूतनी की तरह लग रही है। तो सेटिंग है तो क्या? चमकादड़। अरे मेरी आई लव यू बोल दिया ना, एक्सेप्ट करो। मेरी कुछ भी बंदी एक्सेप्ट करो, ये कौन सा मतलब है एक्सेप्ट? एक्सेप्ट करो बोल दिया ना। लो